डर के बारे में लोग क्या नहीं जानते। कभी कभी यह उस इंसान से शुरू होता है जिसे आप सबसे ज्यादा प्यार करते हो। जैसे एक माँ की सरगोशी अंधेरे में। एक लड़की रात के अंधेरे में अपने घर में अकेली थी। सब कुछ शांत था जब अचानक उसने अपनी माँ की आवाज सुनी, लेकिन उसकी माँ तो घर पे नहीं थी। उसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा। वो आवाज फिर आई, इस बार और करीब से, बेटा मैं यहीं हूँ। लड़की का चेहरा शौक से सेफ्ट पड़ गया, आंखों में आंसू आ गए। और फिर एक छोटी सी हंसी की आवाज। क्या ये सच में भूत था या सिर्फ एक इमोशनल प्रैंक जो उसकी माँ ने दोस्तों के साथ मिलकर किया था? कभी कभी सबसे डरावनी चीजें प्यार से भी शुरू हो सकती हैं।